हेलो दोस्तों, जय मानंदा की स्वागत है आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में। तो आज है संडे और आज है 24 अगस्त। तो अभी सब लोग इधर उधर गए हैं हमेशा की तरह। तो आज अभी बज रहे हैं 12, मतलब 12 बजने वाले हैं। तो हम जाएंगे थोड़ी देर में हॉस्पिटल। मेरे मौसा जी एडमिट हुए हैं वहाँ पे, तो उनको हम खाना देने जाएंगे। हम कल भी गए थे तो मौसा जी ने कहा कि आज भी रागनी और शिल्पा को भेजो, तो हम जा रहे हैं मौसा जी के साथ में। और मम्मी अभी पापा हॉस्पिटल में, पापा घर आएंगे, फिर मैं और रागनी जाएंगे वहाँ पे। तो गाइज मेरे ब्लॉग कम आ रहे हैं, उसका भी रीज़न है, मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगी। तो फिलहाल जब भी मुझे टाइम लग रहा है मैं ब्लॉग बना रही हूँ। तो गाइज यहाँ पे रागनी बना रही है न्यूज़पेपर दुकान के लिए, काफ़ी मेहनती लड़की है हमारी। और मैं यहाँ पे सिलाई कर रही हूँ, हन्नू के लिए बंडी बना रही हूँ। गाइज चाची ने भी कटिंग करके रखी है यहाँ पे अपने कपड़ों की, चाची हन्नू के साथ में। बाकी क्या भलो गाइज थोड़ी देर में जाएंगे हम लोग मंदिर के निवासी में हॉस्पिटल। तो गाइज हन्नू की बनियान बन रही है अभी। ये तो अच्छी नहीं बनी, इससे अच्छी एक और बनेगी, छोटी बन गई है थोड़ा अच्छी बनियान बनाएंगे हम इसके लिए। चाची ने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया, बाजू पे देर लगती है। तो इतना ऐसे जुगले में जाता हूँ, ऐसे जुगले में जाता हूँ। ठंडा होता बहुत ठंडा है। मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते अब। तो गाइस अब हम लोग निकल रहे हैं हॉस्पिटल के लिए। बहन जी एकदम तैयार होके जा रही है हमारी मैडम, और मैं घर के कपड़ों में जा रही हूँ। मैं घर के कपड़ों में जा रही हूँ हॉस्पिटल का गाड़ी जाना है गाइस। और अभी अभी मैंने कुर्ती का कपड़ा काटा था इसके लिए, और उतने में हमें हॉस्पिटल से फ़ोन आ चुका था कि खाना देने आ जाओ। तो इसके लिए कुर्ती सिलेंगे हम कल। क्या आप पहनोगे कुर्ती? बदतमीज लड़की है। गाइस धूप काफ़ी तेज़ है, देख सकते हैं आप लोग। मौसम भी काफ़ी सुहाना है आज यहाँ का। और थोड़ी देर में पहुँच ओ ज्योति सो गई, ज्योति देख सो जाती दिन में। पेड़ पर लंगूर बैठा हुआ है। आजकल यहाँ लंगूरों का आतंक चल रहा है। 2 हैं यार, वहाँ पर भी बहुत सारे थे अच्छी। तो गाइस अभी हम लोग वेट कर रहे हैं साहिल का, वो भी आ रहा है। तो अभी हम अपनी दुकान के साइड में बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं अपने भाई का। तो थोड़ी देर में निकलेंगे हम। मौसा जी को भूख लगी होगी, तगड़ी भूख लगेगी मौसा जी को, क्योंकि टाइम भी काफ़ी हो चुका है। फिर भी इंतज़ार करते हैं साहिल का, फिर चलते हैं तीनों भाई बहन साथ में। तो दोस्तों हम मरीज़ के लिए खाना लेके जा रहे हैं, बट हमने खाना नहीं खाया। मैंने भी नहीं खाया, इसने भी नहीं खाया। हम दोनों ने खाना नहीं खाया है। सिर्फ खाया आधा। तो गाइस आ चुका है साहिल भाई, छुपने का नहीं। पीछे से मौसम के कैलेंडर लग रहा है। क्या पैदल गए थे हम, एक जना पैदल गया। चलो गाइस गुस्सा कैमरे के अंदर ही घुसा, मुँह घुसा नहीं अंदर घुस ले। चलो तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं हॉस्पिटल में। मुझे वहाँ पे से निकालने में तो गाइस यहाँ पे कोई भी नहीं है, ओनली हम लोग हैं इधर। तूने तो बेफालतू का खाया ना। वो तो है। निकालो खाना निकालो। तो गाइस यहाँ पे हम लोग पपीता काट रहे हैं अभी। हॉस्पिटल को हमने अपना घर बना लिया यहाँ पे। और हॉस्पिटल में मैं कुछ भी नहीं खाती हूँ क्योंकि मुझे उल्टी आती है। हॉस्पिटल में बस 2 बार गई हूँ, एक बार दीदी की डिलीवरी के टाइम पे, और एक ये मौसा जी के लिए आई हूँ ऐसे, मतलब एडमिट किसी बीमार आदमी को देखने। और ये हमारा पपीता कट रहा है। मैं तुम्हारा देख ली। मौसा कितना काटूं? छी आपने सैयारा आप भी, मतलब आप 90 वाला। तो गाइस अब यहाँ पे चलेगा लूडो का मैच। लूडो खेल रहे हैं हम लोग यहाँ पे। अब टीम अप वाला या सिंगल वाला देखते हैं।
भाई सब हम लोग बैठे हैं बाहर पे गेम खेलने के बाद। बाहर तक घूमने चले। तो गाइस आज हॉस्पिटल बिल्कुल सुनसान पड़ा हुआ है, कोई भी नहीं है यहाँ पे। और जितनी भीड़ होती है यहाँ पे, आज कोई भी नहीं है इधर। पोछा लगा शायद यहाँ पे। साहिल कहाँ गया? सारा बंद रहता है क्या? तो मैं अपना फ़ोन चार्ज पे लगाऊंगी क्योंकि मेरे फ़ोन में चार्ज कम है। चलो गाइस, ये रहा हमारे यहाँ का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो कि गोपेश्वर में ही है। सब कुछ गोपेश्वर में ही है, चमोली ज़िले का ऑफिस वगैरह मेन। तो गाइस अभी बज चुके हैं 4 और रागनी को स्टेडियम जाना है, इसलिए हम लोग निकल रहे हैं हॉस्पिटल से। मौसम एकदम कैंट लग रहा है। तो गाइस हम लोग फिर से जा रहे हैं घूमने क्योंकि हमें कुमारी भाई मिल चुका है यहाँ पे। तो गाइस अब हम लोग घूमने जा रहे हैं हॉस्पिटल से सीधे चाड़ा की ओर। चाड़ा जाएंगे, चाड़ा पे घूमने जाएंगे हम लोग। हम लोग का अड्डा ही वही है, कहाँ जा सकते हैं, या तो चाड़ा या तो गिरान। वही तो अपना ही इलाका है गाइस। दोस्तों जी कुमारी कच्चे में आया है। सब लोग सब घर के कपड़ों में घूम रहे हैं आज। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं चाड़ा पे। इसने बहुत तेज गाड़ी भगाई थी, इसने मेरा बुरादा बना दिया। तो गाइस ये हमारा गोपेश्वर यहाँ से दिखता है कुछ ऐसा, काफी शानदार। गाइस मेरे भाई का फोटो शूट चल रहा है। कच्चा गैंग, एक बार कच्चा गैंग नहीं आया था चोरी करने, ये उसका मेंबर है कच्चे गैंग का। और पीछे आप व्यू देख सकते हैं, मेरे पीछे गोपेश्वर का काफ़ी सुंदर व्यू है। आप लोग देख सकते हैं कि मैं कितने अच्छी जगह रहती हूँ, यानी कि मैं स्वर्ग में रहती हूँ। ये प्यारी सी जगह है गोपेश्वर चमोली। गोपीनाथ मंदिर का थोड़ा सा दिख रहा है पार्ट, पूरा तो दिख नहीं रहा है यहाँ पे से, बाकी सारे इधर के गाँव हैं ये। और नीचे है इको पार्क, दिख नहीं रहा है इस क्लियर यहाँ से। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि मुझे वीडियोग्राफी का काफ़ी ज़्यादा शौक है, तो मैं छोटे छोटे पार्ट्स लेती रहती हूँ। ये शौक मेरा बचपन से ही है, मतलब मैं फ़ोन उठा के कहीं भी वीडियो बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। ऐसे व्लॉगिंग तो मैंने अब स्टार्ट करी है, बट वीडियो बनाना मुझे बचपन से ही पसंद है। हाँ, तो गाइस बचपन से ही मेरा शौक रहा है फ़ोटोग्राफी का। पहले मैं सोचती थी कि मैं फ़ोटोग्राफी ही करूँगी अपनी लाइफ में, बट हो जाता है कभी कुछ चेंज हो जाता है लाइफ में। तो ये बात मैंने अपनी सासू मॉम को बताई थी, तो उन्होंने मुझे कहा था कि कर ले, मतलब अभी मुझे कराने के लिए तैयार हैं क्योंकि उनको मेरी वीडियोस काफ़ी अच्छी लगती हैं। मतलब जो क्लिप्स मैं लेती हूँ वो मेरी सासू मॉम को भी अच्छी लगती हैं। तो बट अब तो क्या है, अब तो नहीं कर सकती, बट फिर भी जो मेरा शौक़ है वो मैं उसको इसी तरीके से पूरा करती हूँ। बाकी मैं छोटे छोटे क्लिप्स ले रही हूँ अभी यहाँ के, तो उनको आप लोग ज़रूर देखना, गोपेश्वर के क्लिप्स। इसके बाद मैं वही दिखाऊँगी और फिर सीधे आप लोगों को घर पर मिलेंगे गाइस। ठंडी हवा चली हिया लागो प्यारी, ठंडी ठंडी हवा